अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों। आज अपनी गाड़ी के ऊपर घास लोड करके अपने डेरे की तरफ चल रहे हैं। जो है ना, रास्ता बिल्कुल खराब है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी की बटन को ऑल कर दे। हमारी ड्राइवर साहब जो है ना, गाड़ी को देखो कैसे लेकर जा रहा है। रास्ता बिल्कुल खराब है और जो है ना, हमारी गाड़ी भी जा रहा है आस्ते, स्लो स्पीड में जा रहा है। तो सामने से भाई साहब अपनी गाय की तड़ करवा रहा है, तो मुर्गी भी खड़ा हुआ है। भाई साहब तफरियां मार रहे हैं। तो हमारी गाड़ी भी आ रहा है। सड़क बिल्कुल खराब है, यहाँ पे पानी पानी सारा कर दिया है। देखो सड़क खराब है, जो है ना, कीचड़ में गाड़ी फंस जाएगा। गाड़ी देखो हिलता जुलता है, यहाँ पे आके फंसेगा। देखना पिछला टायर इसका आके फंसेगा। ओ शिट, गाड़ी फंस गया। वो गाड़ी जोर लगा रहा है, नहीं निकल रहा है भाई, नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा गाड़ी। जोर लगाओ, जोर लगाओ, कोशिश करो। ओफ नो, क्या करे अभी? मोटर तो बंद करो भाई साहब, अभी क्या करें इसको? अपनी भाई को बोलो। ओके, अपनी भाई को बोल रहा है। ये भाई साहब उठेगा, ट्रैक्टर उठाएगा, यहाँ पे उड़ेगा। अभी अभी उड़ेगा, ये उड़ेगा यहाँ से। ओ उड़ गया। अभी यहाँ पे ट्रैक्टर निकाल के ये डाले को यहाँ से निकालेगा। ट्रैक्टर को कर दिया स्टार्ट। अभी यहाँ पे आके इसको जो है ना, वो लगाएंगे, जंजीर लगा के खींचेंगे यहाँ से। तो यहाँ पे चैन लगाएंगे, इसको दोनों तरफ से चैन लगा के इसको खींचेगा। अभी जंजीर लगा रहा है, लोहे का कड़ी लगा रहा है। अभी इस तरफ से कड़ी लगा दिया, इस तरफ से कड़ी लगा दिया। ट्रैक्टर को अभी खींचेगा। स्टार्ट करो ट्रैक्टर, खींचो खींचो। ट्रैक्टर की टायर खोलियां लगा रहे हैं। वाह भाई, निकल गया, निकल गया, निकल गया अभी। हाँ अभी निकल गया। अभी इसका जो है ना, हम कुंडा निकाल रहे हैं। अभी ट्रैक्टर को आगे करके हम खड़ा करेंगे, इस गाड़ी को स्टार्ट करके। इस गाड़ी को निकालने की बाद ये भाई साहब यहाँ पे आके, भाई साहब जमीन जो बहुत जो है ना खराब हो गया हमारा सड़क। अभी क्या करें? अभी इस दिमाग में आइडिया आएगा, ये सोच रहा है अभी। तो ट्रैक्टर वाला वापसी आ गया। ट्रैक्टर वाले को बोल रहा है कि तुम जो रोड मटेरियल का सामान लेकर आओ। ओके, इसने बोला यार रोड कंस्ट्रक्शन की सामान जो है ना लेकर आओ। ये जा रहा है रोड कंस्ट्रक्शन की सामान लेने। मिक्सर मशीन, बिल्डोजर, क्रेन जो है ना, जेसीबी वगैरह। बालू से रब्ता कर दिया हमने। अभी यहाँ से जो है ना, ये मिक्सर मशीन को लेकर जाएगा। देखो मिक्सर मशीन हमारा। तो मिक्सर मशीन को वहां पे जाके खड़ा करेगा। अभी जो है ना, इस ट्रैक्टर में हम ट्राली जो है ना अटैच करेंगे। हमने ट्राली में पिल लगाया है, ठीक है। अभी ट्राली लेकर ये सीधा जाएगा पत्थर वगैरह लेने, रोड मटेरियल लेने, ठीक है। तो अभी आया यहाँ पे जेसीबी के सामने खड़ा कर दिया हमारी जेसीबी। अभी इसके ऊपर हम जो है ना रेत डालेगा। अभी हमारी जेसीबी कितना प्यारा जेसीबी है यार, देखो। हमारी काम जोर शोर से चल रहा है, हमारी ट्राली लोड हो रहा है, ठीक है। अभी रेत इसके अंदर डाल रहा है, एक डाल दिया। अभी दूसरा जो है ना इसने डाल दिया। जो है ना, अभी ट्रैक्टर को यहाँ से सीधा लेकर जाएंगे। अभी जो है ना, हमारा जेसीबी वाला काम कर रहा है। देखो प्यारे बच्चों कैसे काम कर रहे हैं। हमारी ट्राली लोड होने वाला है, बस थोड़ा बाकी बच गया। ट्राली को इसने निकाला, ट्रैक्टर स्टार्ट कर दिया। अभी हमारी जा रहा है, यहाँ पे जाके फेंकेगा रोड के ऊपर। यहाँ से सड़क से जा रहा है यहाँ पे गाड़ी। ट्रैक्टर कितना प्यारा लग रहा है। और यहाँ पे आके गड्ढे में जाओ ना, उतारेगा ट्राली। इसकी जो है ना, अभी ढक्कन ओपन कर रहा है, दोनों तरफ से ढक्कन ओपन करके इसको जैक लगाएगा। छोटे ट्रैक्टरों में देखो जैक लग गया है, देखो जैक लगा रहा है। अभी जैक लगाने के बाद यहाँ पे मिट्टी का प्रोसेस स्टार्ट करेगा। अभी दूसरा ट्राली आ गया। अभी दूसरी ट्राली यहाँ पे उतारेगा। अभी जो है ना, टाइम वेस्ट बिना करते हुए इसके ऊपर हमने मट्टी डाल दिया है। मट्टी डल गया है भाई साहब, आप देख सकते हो। ये दोनों भाई भी देख रहे हैं मट्टी को कैसे डाल दिया इसने। अभी यहाँ पे जो है ना, ट्रैक्टर को रिवर्स लगा के फिर से जो है ना रेत मटेरियल उठाएगा। रोड के ऊपर जो है ना लगाने के लिए जो है ना मटेरियल है, सीमेंट के साथ मिलाया जाता है। ये वो जो है ना मटेरियल अभी ट्राली फुल करेगा। अभी जो है ना ट्राली के अंदर जो है ना ये रेत डाल रहा है। तो एक डाल दिया, अभी दूसरा डाल रहा है। तो अभी इसके अंदर जो है ना तीसरा जा रहा है, देखना। अभी हमारा जो है ना फुल होने ही वाला है ट्राली। ट्राली फुल जो है, ट्रैक्टर स्टार्ट कर दिया। अभी इसके ऊपर हम सीमेंट लोड करेंगे। तो ट्राली को हमने जो है ना यहाँ पे पीछे करके अभी इसके ऊपर हम सीमेंट की बोरियां जो है ना रख रहे हैं, ठीक है। इसके ऊपर सीमेंट रखने के बाद हमने अपनी ट्रैक्टर स्टार्ट कर दिया, आगे कर रहे हैं ट्रैक्टर को। तो यहाँ पे हमने जेसीबी वाले को बोला है, अभी जाएगा लेवल करेगा। आगे प्लेट लगा हुआ है ना पीछे, उसे जाके लेवल करेगा। हमारे जेसीबी यार गड्ढे को क्रॉस करके जा रहा है। तो हमारी जेसीबी रास्ते से जा रहा है, कितनी प्यारे तरीके से जा रहा है, वाह भाई वाह। अभी जैसे भी मशीन आए, आगे ब्लेड से जो है ना इसको लेवल कर रहा है, जो है ना इस रेत को जो है ना बिछा रहा है तो रोड के ऊपर। तो देखो कितनी प्यारी तरीके से बिछा रहा है, देखो हमारा काम कर रहा है। जैसे भी यहाँ अभी बैक कर रहा है,
अभी फिर से आगे कर रहा है, आगे जबरदस्त बनेगा, इससे लेवल करेगा जो देख के जो है ना मजा ही आ जाएगा। अभी लेवल कर रहा है, अपना गर्दन ऊपर करके देखो कैसे लेवल कर रहा है। इस तरफ से लेवल कर दिया, उस तरफ से लेवल कर दिया, वो देख रहे हैं देखो सामने से। जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे जैसे भी जब तक काम कर रहा है, जो देखो लेवल कर रहा है दोनों तरफों से। अभी जो है ना इसने बहुत ज्यादा मट्टी उठाया है, बहुत काम है भाई, बहुत काम है। जैसे भी वाले को जो है ना करना पड़ रहा है, जिम्मेदारी है भाई, करना पड़ रहा है। अभी जैसे भी वाला जो है ना स्टेप बाय स्टेप काम करके ये जो है ना आप देखो लुक कितना अच्छा अभी रोड बन रहा है। तो जैसे भी अपनी जो है ना सीधा करके आगे लेकर जा रहा है, जैसे भी हमारा आगे लेकर अभी रोड रोलर आएगा, रोड रोलर को हमने जो है ना आगे करके जो है ना इसके ऊपर चलाएंगे, इसको दबाएंगे जमीन को। तो रोड रोलर पे जा रहा है हमारा। तो रोड रोलर भाई पहुंच चुका है हमारा रोड के ऊपर, इसके ऊपर घुमाएंगे, इसको प्रेस करेंगे कि कोई गाड़ी वाड़ी कोई वजनदार गाड़ी है तो रोड नीचे ना उतर जाए। इसको जो है ना अच्छी तरीके से प्रेस करना है। तो अभी बेक कर रहा है गाड़ी को हमारा हमारा उस्ताद जो है ना अच्छी तरीके से काम कर रहा है। देखो बेक करके रोड को कैसे जबरदस्त बना रहा है, फिर आगे कर रहा है। इसका प्रोफेसर से ऐसा ही चलता रहेगा जब तक प्रेस ना हो जाए रोड। रोड को प्रेस कर दिया, सड़क को हमने प्रेस कर दिया। अभी जो है ना इसको बेक करके इसको खड़ा करेंगे। तो अभी आएगा हमारा मिक्सर मशीन। अभी मिक्सर मशीन को यहाँ पे खड़ा कर दिया। अभी ट्रैक्टर आएगा, अभी जो है ना तीसरा ट्रैक्टर आया। अभी जो है ना इसकी जो है ना अंदर हम जो है ना अभी मिक्सर मशीन बेलचे की मदद से इसके अंदर जो है ना डालेंगे मटेरियल। तो अभी बेलचा एक उठाया, मिक्सर मशीन के अंदर डाल दिया हमने। अभी दूसरा बेलचा जा रहा है। अभी इसके अंदर हम सीमेंट की बोरी ऐड करेंगे। सीमेंट की बोरी ऐड करने के बाद एक जो है ना हम बाल्टी वो डाल देंगे, बर्तन जो है ना पानी का। तो इसके अंदर हमने पानी ऐड कर दिया है। अभी मशीन को करेंगे स्टार्ट। अभी देखो मिक्स कर रहा है मिक्सर मशीन। मिक्सर मशीन को अभी जैक लगाएगा। अभी जैक लग रहा है। अभी देखो मसाला नीचे बह रहा है, मसाला नीचे बह रहा है। देखो कितनी अच्छी तरीके से गाड़ी काम कर रहा है। फिर आगे करेगा गाड़ी को। फिर जो है ना इसके अंदर हम जो है ना मटेरियल नीचे फेंक रहे हैं रोड के ऊपर। अभी देखो इसकी हमें जो है ना पूरा काम कर दिया है। ट्रैली भी खाली हो चुका है, सीमेंट भी खाली हो चुके हैं। अभी यहाँ पे हमने गाड़ी खड़ा कर दी है। अभी रोड का जो है ना काम हमने मुकम्मल कर दिया। तो गाड़ियों को हमने खड़ा कर दिया। तो अभी इसको हमने सूखने के लिए छोड़ दिया है। अभी इसको टाइम लगेगा सूखने में। गाड़ियों को आगे करेंगे, दोनों गाड़ियों को आगे करने के बाद इसको हम जो है ना सूखने पे छोड़ देते हैं। अभी जो है ना दिन हो चुका है। तो अभी देखो कितनी जबरदस्त लुक आ रहा है, कैसा अच्छा रोड बन गया, कैसा अच्छा जो है ना ये मोड़ बन गया, रोड सड़क कितना प्यारा बन गया यार। अभी इसके ऊपर से ट्रैक्टर जाएगा। ओके, अल्लाह हाफिज।